बोट वो बोट से मारा उसने। वो कूद बंदे गया उतर रहे बोट से। अंदर आओ, अंदर आओ। कारपेट है ये उठा फर्स्ट एड। अरे उठी नहीं। आओ अंके आओ। दो तीन बार रिपोर्ट करूंगा यार। लगा है तो ये लोग डिटेक्ट नहीं होते क्या सिक्योरिटी से? कितने किलो बना? थोड़ी देर आप माइक स्पीकर बंद कर देना, हम बात कर लेंगे। मेरे को एक बार सेफ लेना। सब होगा फास्ट रन जब बंदा लगाता है तो सब रहता है उसके बाद। एसी बंद कर देती हूँ। कुछ है क्योंकि ये लोग भी मार रहे हैं तो उनको तो नहीं मार रहा ये। हाँ भाई बैरल चला रहा है भाई। मेरे साथ एक और नॉक हो गया ना स्टार्ट, तो तेरे तो दुनिया हिला। नहीं क्या सीन आ सकता है। हाँ अरे यार नहीं आएगा नहीं आएगा नहीं आएगा ना उसका रेंडर 500 नहीं 500 मीटर रहेगा उसका रेंडर, ज्यादा नहीं रहता। नहीं चलते यार क्या करें। चलो जॉर्ज पोल लूट नहीं है यार। अपना ये है यार विद चैट क्या सीन चल रहा है। आशीष को बुलाना पड़ेगा। मैसेज डाल क्या हो गया? जैसे पिकअप लगाया है, चाहिए क्या, जाना है कहीं? नहीं जाना नहीं जाना। दूर रहेंगे अपन गाड़ी से। चैट कितना बड़ा हैकर आ गया मेरे गेम में। टेंशन हो रही मुझे बहुत ज्यादा। आप लोग सब्सक्राइब कर दो, मेरी टेंशन कम करो प्लीज। सारे लोग सब्सक्राइब करो, मेरे को टेंशन हो गई है बहुत ज्यादा। डांसिंग ग्रेनेड उठा लेना। ये फ्यूल एक कोई भर देता हूं एक। रुक मैं उठा रहा हूं ना। तो डांस करने के लिए डांसिंग ग्रेनेड उठा लेना। ये फ्यूल एक कोई भर देता हूं एक। रुक मैं उठा रहा हूं ना। हेलीकॉप्टर ये हैकर मेरा दोस्त है, मेरी आईडी में कॉन्करर करके दे रहा है। इनले सैमी ऐसा मत करो। बेचारा उसको मारता हूं, रुको अभी आने दो। बेचारे से उड़ ही नहीं रहा होगा। पेन किलर ड्रॉप कर रहा हूं दो। तो उनको दे दो टाइम। चलो ट्रैक में जोन के कॉर्नर पे रखा अभी तो काट रहा है। चलो उसमें चलो गाड़ी में बेचारों का इधर ही सब बनाया है। जोन के बाहर इधर से खत्म कर दिया। ब्रो क्या मैच था ये। सीजन वाले पॉइंट होते हैं, सीजन वाले पॉइंट यूज होता है। अरे नहीं पड़ेगा नीचे आ रहा हूं देख मेरे को लाइट पुश कर दे। बंदे आ रहे अपने पे। आदेश करो उसको। लास्ट उसने इधर नेट कर दिया था, मेरे पे निकलना पड़ा मुझे। शॉटी लेके आया था ना वो। मैंने बहुत बंदे नीचे हर तरफ से। हम ऊपर गए तभी हम बचे। चलो छोड़ो। अच्छा बोलता है चलो छोड़ो, जैसे हमारी गलती है। मैं बुलाने की ट्राई करता हूं, ये आ जाए ना अपने पे, ये पीछे से आके भर दे। तू भी निकल वहां से। दे दो मारना टाइगर पे, मैं इनको कवर दे दूं। मेरी एचपी लो थी। आ गया कोई नहीं इजी रहे। आराम से खेल लो। एंटी रे बहुत प्यारा खेला रे, बहुत प्यारा खेला। अरे यार नो में रिकॉल दे। कोई नहीं। नो में देख तो इन आपको पुलिस ना वो रहता है, ग्लिच रहता है गेम पे। अरे वो किस साइड जा रहा है? रोकन होता है, नेट करेगा। चले आराम से सेफ हो। यहाँ पे फुट्स नहीं आ रहे। ये पे 47 है। जल्दी लेना वो।
M4 किधर है? ऊपर ऊपर आओ। हाय विनायक। आ जाओ मैं चलूंगा हाँ तू पकड़ना। गाड़ी पे नीचे। हाय स्टिक। नहीं पे नहीं मिला मुझे। कोई बात नहीं, मेरे को स्मोक के थ्रू मार मारा उसने। एंगल है इसको। क्या पता अभी पड़ जाती और इसे रह गया जोन शायद यही कटेगा। हाँ इधर ही कर। हो सकता अरे 10-15 मिनट में आ जाएंगे वापस। थैंक्स। है। थैंक यू। पांच किल है ना, और 5-6 तो किल मिनिमम मासूम नहीं, मेरे को लगा शॉटगन मारेगा। मासूम ने तो मासूम दिखा दी। शॉटगन से उसने हाथ गोली मिस की खड़े खड़े। हाँ एक ऊपर था वो, आपने नॉक किया ना उस पे। आपको डायमंड साइकिल गेम उसका बंदा पीछे से आ गया। ये नहीं हो। एक और बॉट आया बल्दी यहाँ पे। देखिए ये कौन सी बात हो गई? चलाना गाड़ी। ड्रॉप हुआ ना, ड्रॉप के आसपास हाय बेबी गर्ल ऑफिशियल, कैसे हो? हाय कोशिश क्विज क्लास। शान भट्टी, हेलो जी, कैसे हो शान?